and welcome to my channel with Sangeeta Bhagat. Today I am going to share a lot more interesting facts which many of us may not know. So let's get started. Starting with fact number 10. HB पेंसिल जो कि हम सभी ने यूज किया हुआ है, तो क्या आपको ये पता है कि एक HB पेंसिल 35 माइल लंबी लकीर यानी कि स्ट्रेट लाइन खींच सकती है? यस, दिस इज वेरी ट्रू। और एक HB पेंसिल से हम 50,000 वर्ड्स लिख सकते हैं। ऐसे तो दिखने में पेंसिल ये लगता है कि हम बहुत कम लिखते हैं, लेकिन एक HB पेंसिल से ऑन एन एवरेज 50,000 वर्ड्स हम लिख सकते हैं। और ये पेंसिल 1795 में इन्वेंट हुआ था। नेक्स्ट, मूविंग ऑन टू फैक्ट नंबर 9। ऑलमोस्ट ये इंग्लिश का एक ऐसा लॉन्गेस्ट वर्ड है जो कि अल्फाबेटिकल सीरीज में अरेंज्ड है। ALMOST, ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट का मीनिंग है वेरी नियरली और ओनली अ लिटिल लेस देन। से फॉर एग्जाम्पल, वी आर ऑलमोस्ट फिनिश्ड। नाउ नेक्स्ट, मूविंग ऑन टू फैक्ट नंबर 8। हम सभी को ये पता है कि हमारे बॉडी के अंदर एक बोन दूसरे बोन से कनेक्टेड है, तभी हम अपना हैंड, लेग्स या फिर कोई भी पार्ट को मूव कर पाते हैं। लेकिन एक ऐसा भी बोन है जो कि दूसरे बोन से कनेक्टेड नहीं है। शायद ये सभी को नहीं पता होगा। So the only bone in the human body which is not connected to another is called hyoid, which is a V-shaped bone which is located at the base of our tongue. ये बोन V शेप में है जो कि हमारे टंग के बेस में है, और इसी बोन के हेल्प से हम बात कर सकते हैं, सांस ले सकते हैं और किसी भी चीज को चबा सकते हैं। This bone enables us to talk, breathe and swallow. और ये हायोइड बोन इजीली टूटता भी नहीं है। दिस इज वेरी रेयर टू ब्रेक दिस हायोइड बोन। नेक्स्ट अप फैक्ट नंबर 7। ह्यूमन बीइंग द्वारा खाए जाने वाले फूड सब्सटेंसेस में से हनी, जिसको हम शहद भी कहते हैं, वन एंड ओनली ऐसा फूड सब्सटेंस है जो कभी भी खराब नहीं होता है। यस, इट नेवर स्पॉइल्स। हनी विच इज स्वीट इन टेस्ट, खाने में मीठा लगता है, एंड विस्कस इन टेक्सचर, उसको छूने से चिपचिपा लगता है। पर 100 ग्राम्स हनी में 304 कैलोरीज पाए जाते हैं। खाने के अलावा हम और भी बहुत सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि इट हैज़ एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज, ये एज ए मेडिसिन भी यूज़ होता है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट हनी बीज, हनी बी कम्युनिकेट विद ईच अदर बाय डांसिंग। हम ये सोचते हैं कि इंसेक्ट्स हमारे लिए यूजफुल नहीं है, बट लेट मी टेल यू दैट honey bee is the only insect that produces food which is eaten by us. Next, fact number 6. On an average, एक साल में एक हेल्दी इंसान 8409600 लाख बार सांस लेता है। हाँ, a healthy person at its rest takes about 16 breaths per minute. इसके हिसाब से हम ये कैलकुलेशन कर सकते हैं कि एक घंटा में हम 960 टाइम्स ब्रेथिंग कर सकते हैं और एक दिन में 23040 टाइम्स। और ये तभी एप्लीकेबल है जब हम एक्सरसाइज नहीं कर रहे होते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज करने से द रेट ऑफ हार्ट बीट इंक्रीज हो जाता है। नेक्स्ट, मूविंग ऑन टू फैक्ट नंबर 5। क्या आपने कभी ये सुना है कि किसी भी इंसान के स्केलेटन को हम कोई भी यूनिवर्सिटीज में मीटिंग करते समय वहाँ पे रखते हैं? शायद नहीं सुना होगा। लंदन यूनिवर्सिटी के सभी इम्पोर्टेंट मीटिंग्स में जेरेमी बेंथम के स्केलेटन को वहाँ पे रखा जाता है, यानी कि जेरेमी बेंथम के स्केलेटन को वहाँ पे प्रेजेंट करके ही सभी इम्पोर्टेंट मीटिंग्स होता है लंदन यूनिवर्सिटी में। अभी भी इतना रिस्पेक्ट और इम्पोर्टेंस इसलिए दिया जाता है क्योंकि वो एक इंग्लिश फिलोसोफर, ज्यूरिस्ट एंड सोशल रिफॉर्मर थे। 15 फरवरी 1748 को हुआ था और 6 जून 1832 को उनका देहांत हो गया। नेक्स्ट, फैक्ट नंबर 4। आपको शायद बिलीव नहीं होगा कि महान विज्ञानी अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी जुब्बारे यानी कि सॉक्स नहीं पहनी थी। यानी कि सॉक्स नहीं पहनने के साथ साथ उनके हेयर्स भी मैक्सिमम अनकॉम्ड ही रहते थे। आइंस्टाइन, जो कि एक जर्मन बॉर्न थियोरेटिकल फिजिसिस्ट थे, जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को डेवलप किया था। ऑन टू फैक्ट नंबर 3।
हिंदी में यानी कि पृथ्वी। ये एक ऐसा ग्रह है यानी कि प्लैनेट है जिसका नाम किसी भी गॉड या फिर देवता के नाम पर नहीं रखा गया है। बाकी सारे प्लैनेट्स को अगर हम देखें, हिंदी में उनका नाम सभी गॉड के नाम से है, लेकिन अर्थ जिसको हम पृथ्वी कहते हैं वही एक ऐसा प्लैनेट है जिसका नाम किसी भी गॉड के नाम पर नहीं रखा गया है। देख सकते हैं इंग्लिश में मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ को हटा के मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। देख सकते हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी। पृथ्वी किसी भी गॉड के नाम पर नहीं है। बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये सभी नाम गॉड के नाम पर है, लेकिन पृथ्वी ही एक ऐसा प्लैनेट है जो कि गॉड के नाम पर नहीं रखा है। मूविंग टू फैक्ट नंबर 2। को शायद ये नहीं पता हो कि हाथी यानी कि एलिफेंट इज द वन एंड ओनली मैमल हु कैन नॉट जंप। ही एकमात्र ऐसा जीव है, मैमल है, जो कि कभी कूद नहीं सकता। ये है क्योंकि हाथी का जो लेग है वो डाउनवर्ड की तरफ पॉइंट किया हुआ है और लेग को पुश करने में जो स्प्रिंग की ज़रूरत होती है उतना रिक्वायर्ड स्प्रिंग वो नहीं दे पाता। फैक्ट नंबर 1, वेरी इंटरेस्टिंग। नेब्रास्का अमेरिका का एक ऐसा शहर जहाँ पे अगर आपने किसी चर्च में जाके छींक मारी यानी कि स्नीजिंग की तो आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। इट्स नॉट दैट इंटरेस्टिंग। अलावा अगर किसी बच्चे ने चर्च में जाके बर्प की यानी कि ढकारा तो उसके पेरेंट्स को भी अरेस्ट किया जा सकता है। स्नीजिंग एंड बर्पिंग इज इलीगल ड्यूरिंग अ चर्च सर्विस। होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा एंड इफ यू लाइक माई वीडियो, please don't forget to share and subscribe. Also press the bell icon to get notification of my next video. Thank you.